काबे खुद को ऑफरोडिंग का बाप बोलने वाले, खींच पाओगे या काले घोड़े स्कॉर्पियो को बुलाऊं? अरे मालिक, स्कॉर्पियो तो मेरे टायर के भी बराबर नहीं है और वो आपका एक टायर भी ना हिला पाएगा। अच्छा। अबे जरा धीरे बोल, अगर स्कॉर्पियो को चाहने वालों ने सुन लिए ना तो कमेंट में गालियां पड़ेंगी। अच्छा सॉरी, स्कॉर्पियो तो मेरा भाई है, लेकिन आपको यहाँ से मैं ही निकालूंगा क्योंकि मेरा पावर लगता है आपने देखा नहीं है। अच्छा ठीक है, दिखा अपना पावर। अगर तू मुझे निकाल दिया तो सारे लोग वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे।